अचानक से ठंड लग गया, नजला जुकाम हो रहा है। हाँ, परेशानी तो बहुत हो रहा है, मगर नजला जुकाम होने से हम लोग क्या करते हैं, भागते हैं दवा के पास। मगर आपके रसोई में पड़ा है ऐसा कुछ दवा, जो दवा लेने से आपको ये सब दिक्कत आसानी से छुटकारा मिल सकता है। क्या लेना चाहिए? आपको रसोई में पड़ा है अजवाइन। आधा चम्मच अजवाइन ले लीजिए, 2 या 3 दाने काली मिर्च ले लीजिए, और थोड़ा सा अदरक, कच्चा अदरक ले लीजिए, थोड़ा सा गुड़। ये चारों चीज अच्छी तरह चबा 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 कर निगलते जाइए। हाँ, चबाना जरूरी है, बहुत देर तक अच्छी तरह चबाना जरूरी है। 15 मिनट तक कुछ ना खाए, 15 मिनट बाद गुनगुना पानी पी सकते हैं। दिन में 3 बार ये दवा को खाते जाइए, 3 दिन तक, क्योंकि वायरल इफेक्ट है ना, ये आपके शरीर पर 3 दिन असर करेगा ही। तो 3 दिन में 3 बार ऐसा खाते रहिएगा, तो आराम से आपको छुटकारा मिल जाएगा। आप एक बार तो अपना के देखिए ना। हाँ, कुछ फर्क ना मिले तब आपको दवा के पास जाना है, मगर रसोई चिकित्सा में आपको इतना फायदा दे सकता है, आप बोलेंगे वाओ क्या फायदा।